بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أتاؤونا ما قتلوا قل فادرعوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاحشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم صدق الله العلي العظيم صلوات بھیجے محمد وعلی محمد صلی اللہ علیہ محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک اور صلوات بھیجے محمد وعلی محمد سب سے پہلے آپ تمام مومنین مومنات کو ماہ شعبان کی ان آیات کا خصوصاً جو خاص مناسبت ابھی گزری ہے 15 شعبان کی امام زمانہ کا روز تولد اس دن تھا اس کی مبارکباد دیتے ہیں اور اپنی جانب سے اور آپ تمام مومنین مومنات کی جانب سے امام زمانہ کے جد رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم مولا امیر المومنین علیہ السلام بی بی فاطمہ اور تمام آئمہ کو امام زمانہ کہ اس متبرک میلاد کی جو ہے وہ تبریک اور تہنیت عرض کرتے ہیں. ہماری گفتگو سورہ آل عمران کے سلسلے میں تقریباً چلتے ہوئے آخر کے مراحل میں داخل ہو رہی ہے, اور جو سلسلہ تقریباً 2 پچھلے دروس میں چل رہا تھا وہ جنگ احد کا تھا, اور اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے جنگ احد کے بارے میں جو ہے وہ ان آیات میں تقریباً 2-2.5 رکوع اب تک ہو چکے ہیں ہمارے کمپلیٹ, یوں کہہ لیں تقریباً 30 سے 35 آیات ہو چکی ہیں جس میں صرف جنگ احد کا تذکرہ چلتا آ رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ایک ایک مرحلہ جو جنگ احد کے اندر پیش آیا, کس طرح رسول خدا نے ان سے جنگ پہ جانے کے لیے کہا, کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد کا اعلان کیا, کس طرح سے وہ جنگ میں جیتے, کس طرح سے انہوں نے جنگ میں اللہ تعالیٰ کے رسول کی حکومت علوی کی جس کی وجہ سے ان کو نقصان اٹھانا پڑا, وہ مراحل طے کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی ان غلطیوں کی نشاندہی کی, یعنی یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر جتائیں کہ تم نے یہ غلطیاں کی, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی کا اعلان کر دیا کہ تمہارے دل میں جو ہے وہ شیطان نے وسوسہ کر دیا اور اس کی وجہ سے تم ڈر کے بھاگ گئے, لہٰذا اللہ تعالیٰ تمہیں اس جرم پہ معاف کرتا ہے. اس کے بعد سلسلہ یہاں تک پہنچا کہ اب سلسلہ جو شروع ہو رہا ہے کہ ابھی جنگ احد سے رسول خدا واپس پلٹے تھے, اور آپ کو میں نے بتایا تھا کہ جب خالد بن ولید نے حملہ کیا ہے اور حملے کے بعد اس نے چاہا کہ اب مدینہ کی طرف پلٹ کے دوبارہ حملہ کیا جائے, تو ابو سفیان جو کہ کمانڈر ان چیف تھا جنگ احد میں کفار کی طرف سے, اس نے یہ اعلان کیا کہ واپس چلو. خالد بن ولید کا اصرار یہ تھا کہ ہم پلٹ کے حملہ کریں, لیکن ابو سفیان نے کہا واپس چلو. یہ واپس چلے گئے,
मुसलमान जो है अपने शहर में पलट के मदीना के अंदर, मदीना नबी यानी यसरब के अंदर पलट के वापस आ गए। अब जब पलट के वापस आए, ये शाम का वक्त, पलट के वापस आए, ज़ख्मी हालत में लोग थे, जंग के अंदर जो ज़ख्मी हो गए थे, बहुत सारे शहदा के लाशें उठा के लेके आए, कुछ लोग जो पहाड़ों पर चले गए थे वो पलट के वापस आ गए। रात को अब ये सोए हैं, सुबह रसूल खुदा ने दोबारा इनको ऐलान कर दिया। वो ऐलान क्या किया कि कहीं ऐसा ना हो कि अबू सुफियान जो है वो पलट के दोबारा हमला करे, और वो ये देख चुका है कि हमारे बहुत सारे ज़ख्मी मौजूद हैं, हमारे बहुत सारे शहदा, हम उनको उठा के लेके आए हैं तो उनके दफनाने में हम मशगूल होंगे, तो पलट के हमला करने की ज़रूर कोशिश करेगा, तो ऐसा ना हो कि वो हमला कर दे और हम मारे जाएँ। क्योंकि जब फ़ौजें शहर के अंदर दाखिल होती हैं तो वो शहर को ताराज कर देती हैं, वो कुछ भी नहीं छोड़ती, वो कत्ले आम करती हैं, वो लूट लेती हैं, वो कनीज़ें बना के ले जाते हैं। तो रसूल खुदा ने सबको हुक्म दिया कि जो लोग अभी आए हैं, अभी इनके जिस्म पे पट्टियाँ बनी हुई हैं, अभी ये थके हुए आए हैं, चाहे वो भागने से थके हों, चाहे वो जंग में थके हों, लेकिन थके हुए आए थे, बहरहाल सारे के सारे थके हुए थे, सुबह से निकले हुए थे जंग के लिए। रसूल खुदा ने ऐलान किया कि दोबारा निकलना है। अब जब दोबारा निकलने के लिए ऐलान किया तो लोगों में एक परेशानी हुई कि दोबारा क्यों निकल रहे हैं। तो रसूल खुदा ने कहा कि शायद अबू सुफियान हमला कर दे। तो यहाँ इस मंज़र को जो है वो इन आयात के अंदर मंजरकशी की जा रही है। ये सारी आयात जो चलेंगी अभी आज भी जंग उहद से मुताल्लिक चलेंगी, उसमें जो मुनाफिकीन के डायलॉग्स हैं वो इसमें बयान किए जाएंगे। अभी तक मुसलमानों के बारे में बयान किया जा रहा था कि मुसलमानों ने क्या किया, उनसे क्या गलतियां हुई, मुसलमानों के जो जिसे कहते हैं कि फॉल्ट उनको बयान किए गए और उनकी जिसे कोताहियों की निशानदेही की गई वो अब तक की गई थी। अब मुनाफिकीन की बारी है। अल्लाह ताला मुनाफिकीन के बारे में बता रहा है कि मुनाफिकीन ने जब ये पलटे हैं तो क्या किया। आपको मालूम है कि मुनाफिकीन जब ये पलट के आ रहे थे, उनके साथ शहदा के जनाजे थे, तो इन्होंने रसूल खुदा और उनके साथियों को जो है मजाक बनाना शुरू कर दिया और इनको कहा कि हमने तो कहा था नहीं जाओ, जंग में मारे जाओगे। ये सारी बातें अब अल्लाह ताला इनको यहाँ बयान कर रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है आयत नंबर 66 के अंदर, वमा असाबकुम यौम अत्तकल जमाने फाबे इज़्निल्लाह वलियअलमल मोमिनीन। जो नुकसान लड़ाई के दिन तुम्हें पहुँचा वो अल्लाह के इज़्न से था, और इसलिए था कि अल्लाह देख ले तुम में से मोमिन कौन है। क्योंकि अल्लाह ताला लोगों के गुमान पर किसी को मोमिन नहीं जानता। किसी ने कह दिया कि मैं ईमान ले आया, रसूल खुदा के साथ लड़ने चला गया, रसूल खुदा के साथ मैंने जंग कर ली, तलवार उठा ली और रसूल खुदा के साथ जंग में ज़ख्मी हो गया, तो अल्लाह ताला कहता है मैं ऐसे मोमिनीन को जो है वो पहचान करवाता हूँ दूसरे लोगों की, कि इनके दरमियान, सफ़ों के दरमियान जो लोग हैं उनको कैसे अलहदा किया जाता है। तो कहना ये सब कुछ अल्लाह के इज़्ज़त से हुआ, जो कुछ वहाँ पर हुआ जंग में, जो तुम्हें नुकसान पहुँचा, सब अल्लाह के इज़्ज़त से हुआ, ताकि तुम लोग जान लो कि तुम में से मोमिन कौन है। वले या अलम लजीना नाफ़कू, और ये भी जान ले कि तुम में से मुनाफ़त किसने की, कौन लोग तुम में से मुनाफिक थे। आपको मालूम है कि 300 लोगों को लेकर अब्दुल्ला बिन उबै जो है वो वापस आ गया था, ठीक है। वकील लहुम तआलो क़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाह अवदफ़ऊ क़ालू लौ नअलमु क़िताला लत्तबअनाकुम हुम लिल्कुफ्र यौम इज़्न अक़रबु मिनहुम लिल्ईमान व यक़ूलूना बिअफ़वाहिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु अअलमु बिमा यक्तुमून। मैं आयात सही जगह से पढ़ रहा हूँ, 67 मिस कर दी है हमने, 65। एक सलावत भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। मैं आयत को 65 को दोबारा पढ़ देता हूँ, फिर 67 पे आ जाऊँगा। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे अवलम्मा असाबतहुम मुसीबतुन कद असब तुम मिसलैहा कुल तुम अन्ना हाजा कुल हुवा मिन इंद अनफुसिकुम इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर। और ये तुम्हारा क्या हाल है कि जब तुम पर मुसीबत आ पड़ी तो तुम कहने लगे ये कहाँ से आई, हालांकि इस जंग के अंदर एक सलावत भेजे मोहम्मद वाले, हालांकि जंग बदर में इससे दुगनी मुसीबत तुम्हारे हाथों फरीक मुखालिफ पर पड़ चुकी है। ऐ नबी इनसे कहो ये मुसीबत तुम्हारी अपनी लाई हुई है, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। क्योंकि बदर के मैदान में क्या हुआ था कि 70 उन लोगों के मारे गए थे और बड़े बड़े सरदार मारे गए थे, इस जंग में इनके 70 उसमें कैदी भी हुए थे, उसमें यानी दुगनी मुसीबत कुफार पे आई थी, इन पर सिर्फ अभी 70 इनके शहीद हुए थे, तो इन पर मुसीबत कम आई थी। तो अल्लाह ताला इनको कह रहा है कि तुम पे तो अभी मुसीबत कम आई है, पहले उन लोगों पे बड़ी सख्त मुसीबत आई थी। और फिर फरमाता है कि मेरे मोबाइल में मुझसे पढ़ा नहीं आ रहा, बहुत छोटा है, एक सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। ऐ नबी इनसे कहो ये मुसीबत तुम्हारी अपनी लाई हुई है, कि यानी उन गलतियों का नतीजा है कि जब तुमने सबर का दामन हाथ से छोड़ा, बास काम तकवा के खिलाफ किए, हुक्म की खिलाफ वर्जी की, माल की तमाम में मुब्तला हुए, माल गनीमत जमा करने के लिए मैदान जंग के अंदर उतारा है, आपस में निज़ा और इख्तलाफ किया, अपने हाकिम यानी अपने कमांडर की, जिसे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे ऊपर कमांडर बनाया था, उसकी बात नहीं मानी, तो मुसीबत इस वजह से तुम्हारे ऊपर आई, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। इसके बाद है जो नुकसान लड़ाई के दिन तुम्हें पहुंचा वो अल्लाह के इज़्ज़त से था, और इसलिए था कि अल्लाह देख रहे तुम में से मोमिन कौन है। अब आयत नंबर 167 है,
وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا, یہ آیت میں پڑھ چکا ہوں, اس کا ترجمہ یہ ہے, اور اللہ جان لے کہ منافق کون ہے, اور وہ منافق کہ جب ان سے کہا گیا کہ آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم از کم اپنے شہر کی مدافعت ہی کرو, تو کہنے لگے اگر ہمیں علم ہوتا کہ آج جنگ ہوگی تو ہاں ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے. یہ عبداللہ بن سلام یا عبداللہ بن عبید جو ہے اس کے بارے میں ہی بات ہے کہ کہتا ہے کہ اگر ہمیں علم ہوتا کہ ہاں جنگ ہوگی تو ہم تمہارے ساتھ لڑتے. ان کا ذہن میں یہ سوچ تھی ان کے کہ یہ جو قریش لڑنے کے لیے آ رہے ہیں ہمارے ساتھ, جو ہیں یہ سارے کے سارے قریشی لڑنے کے لیے جا رہے ہیں, تو یہ ان کی ملی بھگت ہے, یہ جنگ ونگ کوئی نہیں ہونی تو اس لیے ہم آ رہے ہیں. ایک بہانہ ان کا یہ تھا, دوسرا بہانہ کیا تھا کہ انہوں نے ہمارا مشورہ نہیں مانا اس لیے ہم واپس جا رہے ہیں. تو انہوں نے مختلف بہانے انہوں نے بنائے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کی بات کو بیان کرتے ہوئے فرما رہا ہے کہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر جنگ ہوتی کا خطرہ ہوتا خدشہ ہوتا تو ہم تمہارے ساتھ ضرور جاتے. تو اللہ فرماتا ہے یہ بات جب وہ کہہ رہے تھے, اس وقت وہ ایمان کی نسبت کفر سے زیادہ قریب تھے. اللہ تعالیٰ نے ان منافقین کو کافر نہیں کہا. آپ ایک چیز دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کتنا زیادہ یعنی ایک ایک یعنی کلی حکم نہیں لگا رہا کہیں پہ بھی. اللہ تعالیٰ ان منافقین کے بارے میں بھی سنبھل کے الفاظ استعمال کر رہا ہے کہ کہیں آئندہ آنے والے لوگوں میں لوگ ایک چھوٹی سی بات کی وجہ سے کسی کو کافر نہ کہہ دیں, کیونکہ منافقت کفر سے بھی زیادہ شاید خطرناک جرم ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کفر اور نفاق کو علیحدہ علیحدہ کر کے بیان کر رہا ہے. کہتے ہیں اس حالت میں جب انہوں نے یہ بات کہی تھی تو وہ کفر کے زیادہ نزدیک تھے. منافقین کی حالت کیا ہوتی تھی, کبھی ان کے اندر ایمان کا عنصر زیادہ ہو جاتا تھا, کبھی ان کے اندر کفر کا عنصر کفر کی طرف رغبت جو ہے زیادہ ہو جاتی تھی. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے یہ بات کہی تھی تو یہ کفر سے زیادہ نزدیک ہو گئے تھے, اور اپنی زبانوں سے وہ باتیں کہتے تھے جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی تھی, اور جو کچھ وہ دلوں میں چھپاتے تھے اللہ اسے خوب جاننے والا ہے یا جانتا ہے. الذین قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أتاؤنا ما قتلوا قل فدراؤ انفسکم الموت ان کنتم صادقین. یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے, جو خود تو بیٹھے رہے اور ان کے جو بھائی بند لڑنے گئے اور مارے گئے ان کے متعلق انہوں نے کہہ دیا کہ اگر وہ ہماری بات مان لیتے تو مارے نہ جاتے. ان سے کہو اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو خود اپنی موت جب آئے اسے ٹال کر دکھا دینا. کیونکہ جب رسول خدا پلٹ کے آئے تو یہ مذاق اڑاتے تھے کہ ہم نے نہ کہا تھا کہ نہیں جاؤ, مسلمانوں کا رسول خدا کو تو نہیں کہتے تھے ڈائریکٹ, مسلمانوں کو کہتے تھے ہم نے نہیں کہا تھا کہ نہیں جاؤ, مرو گے, یہ مروا دیں گے تمہیں, یہ اتنے ہزار کا لشکر اور تم اتنے سے مسلمان لڑنے کے لیے جا رہے ہو تو قتل کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے, قتل و غارت گری تمہاری ہوگی اور کیا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پہلے بھی ان سے پہلی والی آیت میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اگر یہ اپنے بستروں پہ بھی ہوتے تو یہ موت اگر ان کی لکھی ہوتی تو یہ بستروں سے اٹھ کے جنگ کے میدان میں آ جاتے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر تم اس اپنی باتوں میں سچے ہو کہ تمہارے کہنے کی وجہ سے وہ نہ جاتے تو تم اپنی موت کو روک کے دکھا لو. کیونکہ کفار جو تھے وہ ٹھیک ہے, منافقین یا کفار جو تھے وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لے کے آتے تھے, لیکن موت ایک ایسی چیز تھی جس پہ کفار بھی ایمان لے کے آتے تھے کہ موت تو آنی آنی ہے. تو کہتے ہیں اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو اپنی موت کو روک کے دکھا دو. اس کے بعد فرماتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. اب یہاں پر وہ مشہور آیت جو آپ تمام جیسے کہتے ہیں مجالس کے اندر, برسی کے اندر یا شہدا کے جو ایام کے لیے مجالس یا مناسبات رکھی جاتی ہیں, اس آیت کو آپ سنتے ہیں یا امام حسین علیہ السلام کے بارے میں یا صحابہ کربلا کے بارے میں جب مجالس برپا ہوتی ہیں تو اس آیت کو عموماً شروع میں تلاوت کیا جاتا ہے. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. یہ جنگ احد کے بارے میں یہ آیت آئی ہے, اصل جو آئی ہے, جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے یا انہیں مار دیا گیا یا قتل کر دیا گیا انہیں مردہ نہ سمجھو, وہ تو حقیقت میں زندہ ہیں, اپنے رب کے پاس رزق کھاتے ہیں. اور رزق کھانے کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں کہ ان کو دنیا کے پیچھے کوئی خبر نہیں رہتی, یعنی وہ اس دنیا سے جو ہے وہ جانے لگتے ہیں تو ان کو پریشانیاں جو دنیا کے اندر ہوتی ہیں وہ پریشانیاں ساری ختم ہو جاتی ہیں. یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کے بعد ان کو یہ پریشانی ہوگی کہ ہماری 8-10 بیٹیاں بیٹھی ہوں گی, شادیاں نہیں ہوئیں, یا ہمارے بچے یتیم ہو گئے, یا ہماری بیوی یا ہمارے بھائی بہن ہمارے ماں باپ جو ہیں وہ پریشانیوں کا شکار تھے, وہ ہمارے بعد اور مزید پریشانیوں میں گھر جائیں گے. بلکہ وہ جب جاتے ہیں تو ان کو اللہ تعالیٰ اتنی خوشی نصیب کرتا ہے کہ وہ وہاں جا کر خوشخبری سناتے ہیں کہ جو لوگ پیچھے رہ گئے ہمارے یعنی جنگ میں ساتھ ہمارے شہید نہیں ہوئے ان کو خوشخبری سناتے ہیں کہ تم بھی ہمارے پاس جلدی سے پلٹ آؤ. ابھی آگے آیات آ رہی ہیں اس کو اور تفصیل سے اسی منظر کو جو ہے مزید بیان کریں گے. کہتے ہیں کہ ان کو تو مردہ نہ سمجھو, یہ اللہ کے پاس رزق کھاتے ہیں. اب یہ کیسا رزق ہے, کس طرح کا رزق ہے, اس کے بارے میں روایات میں بہت ساری چیزیں ملتی ہیں, لیکن ہم کوئی پرٹیکولر کوئی چیز نہیں کہہ سکتے رزق کس قسم کا ہے. رزق معنوی ہے, جنت میں ہے تو کس جگہ پر جنت میں ہے, کیونکہ ہم صرف وہی بات بیان کر سکتے ہیں جنت اور دوزخ کے بارے میں جو ہمیں روایات میں یا قرآن کی آیات میں ملی ہیں. ہمیں جو بات ملتی ہے کہ جنت میں شہدا کے ساتھ کیا ہوتا ہے, کہتے ہیں کہ ان کو احادیث میں آتا ہے کہ ان کو پر عطا کر دیے جاتے ہیں کہ پرندوں کی صورت میں جنت میں پرواز کرتے ہیں, اور اس کی
जो सनद लेके आते हैं उलमा वो लेके आते हैं उस हदीस से कि जब जंग मौता में याफ़र तैयार की शहादत हुई थी और एक के बाद दीगरे चंद सिपहसालार मुसलमानों के मारे गए थे, तो रसूल खुदा ने जाफ़र तैयार की खबर सुनने के बाद कहा था कि उनकी उनकी जो बेवा थी और उनके बच्चों के सामने ये कहा था कि जाफ़र जो है वो अल्लाह के नज़दीक बड़े, जिसे कहते हैं कि बड़े नज़दीक हैं, और अल्लाह ताला ने उनको दो पर अता किए हैं जिससे वो जन्नत में परवास करते हैं। अब ऊपर किस किस्म के हम नहीं कह सकते, वो मानवी एक तौर पे बयान किया गया है, वो किनाया बयान किया गया है, लेकिन ये कि परवास करते हैं जन्नत में, यानी जन्नत में अल्लाह ताला शुहदा को एक मुकाम अता करता है कि जिसमें जन्नत से वो एक जगह से दूसरी जगह बड़े आराम से ट्रैवल कर सकते हैं। अब इसका क्या हकीकी मतलब है वो हम दकीकन नहीं कह सकते, पर हमारे जहन में परिंदों के बाद आते हैं, लेकिन वो किस तरह के होंगे आई डोंट नो, ठीक है ना। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है फरहीन बिमा आताहुमुल्लाह, वो इस बात पे खुश हैं कि अल्लाह ने जो उनको अता किया मिन फजल, अपने फजल से। याद रखें कि फजल क्या चीज़ होता है, फजल जो आपकी इस्तेदाद और आपकी ख्वाहिश और आपके रिजल्ट या नतीजे से ज़्यादा दिया जाता है, यानी जितनी आपने कोशिश की होती है उससे ज़्यादा जो चीज़ दी जाती है वो अल्लाह का फजल कहलाता है। तो कहते हैं ये जो कुछ अल्लाह ने इनको दिया है अपने फजल से उस पर वो खुश व खुर्रम है। और एक सलावत भेजे मौलवी वाले मौलवी पे, इसके नीचे एक रिवायत इन्होंने दर्ज की है, बस खुलासा उसका मैं अभी बयान कर चुका हूँ, एक बार दोबारा बयान कर दूँ क्योंकि आयत के ज़ेल में है कि उनकी ज़िंदगी इतनी लतीफ़ और पुरकैफ होती है कि उसके बाद वो दुनिया में आने की तमन्ना नहीं करते, और उनको तमन्ना इस बात की होती है जो शुहदा होते हैं ख़ासतौर पर, उनको इस बात की तमन्ना होती है कि किसी तरह वो अपने जो बाकी रहने वाले लोग हैं पीछे उनको ये इत्तला पहुँचा दें। वो इत्तला क्या है वो बताते हैं, व यस्तबशिरून बिल्लज़ीन लम यलहक़ु बिहिम मिन खल्फिहिम अल्ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, के और मुतमईन हैं जो अहले ईमान इनके पीछे दुनिया में रह गए हैं और अभी वहाँ नहीं पहुँचे हैं, इनके लिए भी किसी खौफ और रंज का मौका नहीं है। यानी ये खुशखबरी उनकी तरफ से अल्लाह ताला ने हमें सुना दी कि वो तुम्हारे लिए ये उम्मीद रखते हैं कि इतनी ज़्यादा हमने उनको खुशियाँ दी हैं, इतनी ज़्यादा हमने उनको राहतें और आसानियाँ दी हैं कि वो तुम्हारे लिए भी ये चाहते हैं। क्या चाहते हैं कि तुम वहाँ पर आ जाओ, तुम्हें वहाँ पर ना कोई गम होगा और ना कोई क्या होगा खौफ होगा। और मैं इसके बारे में पहले ही बयान कर चुका हूँ गम और खौफ में क्या फ़र्क है, खौफ हमेशा मुस्तकबिल के बारे में होता है और गम हमेशा माजी के बारे में होता है, यानी जो हालात आप पे गुजर चुके होते हैं उनका आपको गम मौजूद होता है आपके जहन में, और जो आइंदा होने वाला होता है मतलब ये होगा कैसे होगा कैसे ये काम अंजाम होंगे उनके लिए क्या होता है एक खौफ होता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि उनको ना गम होगा और ना कोई खौफ होगा। यस्तबशिरून बिनिअमति मिनल्लाह वफज़लिन वअन्नल्लाह युज़ीउ अजरल मोमिनीन, और अल्लाह के इनाम और इसके फजल पर शादा और फरहान हैं यानी खुशहाल हैं, और इनको मालूम हो चुका है कि अल्लाह मोमिनीन के अजर को ज़ाया नहीं करता। अल्लज़ीन इस्तजाबू लिल्लाह वर्रसूल मिन बाद मा असाबहुमुल क़र्ह लिल्लज़ीन अहसनू मिनहुम वत्तक़ू अजरुन अज़ीम, जिन लोगों ने ज़ख़म खाने के बाद भी अल्लाह और रसूल की पुकार पर लब्बैक कहा। ये वही वाकया बयान किया जा रहा है कि अल्लाह ताला के रसूल ने जब हुक्म दिया कि दोबारा निकलो, तो अब मुसलमान जो हैं जब निकलने लगे तो अब्दुल्ला बिन उबै के साथी भी आ गए कि अब जो अल्लाह ताला के रसूल लेके निकलना है यकीनन अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया है और अब फतह दोबारा इनको ही मिलेगी। तो उसने कहा हम भी चलते हैं, तो अल्लाह ताला के रसूल ने ऐलान कर दिया कि जो जो जंग उहद में गए थे सिर्फ वही जाएँ, जो जो जंग उहद में गए थे सिर्फ वही लोग हमारे साथ जाएंगे। तो उस वक्त तकरीबन जो असहाब बचे थे सारे के सारे निकल के 8 माइल दूर या 8 किलोमीटर या 8 किलोमीटर दूर तकरीबन मदीना से जगह है हमराउल असद, इसे गजवाए हमराउल असद भी कहते हैं। गो कि इसमें जंग नहीं हुई लेकिन क्या हुआ कि इसमें जब रसूल खुदा ने ऐलान किया और वहाँ पे जाके पड़ाव डाल दिया कि अगर वो मदीना पे हमला करने आते हैं तो हम मदीना के रास्ते में उनकी सामने दीवार बन के खड़े हो जाएंगे। उधर अबू सुफियान एक जगह पर पड़ाव डाल रहा था वादी सौदा के मुकाम पर, तो वहाँ पर उसके यानी कमांडर्स की जो मीटिंग हुई तो खालिद बिन वलीद ने बड़ा उसको सुनाया कि तुम्हें पलट के हमला करना चाहिए था, तो वहाँ पे मुसलमानों को हमला करके जिसे कहते हैं बिल्कुल ख़त्म कर सकते थे, उनके माल लूट सकते थे। तो कमांडर्स के दरमियान ये तय पाया कि ठीक है चलो हम पलट के हमला करते हैं, उनको शद्दत से एहसास हुआ कि हमने गलती कर दी है। उधर से एक काफिला चल रहा था, उन्होंने कहा कि तुम जाओ मुसलमानों में जाके ये प्रोपेगेंडा कर दो ताकि वो डर जाएँ कि अबू सुफियान दोबारा हमला करने के लिए आ रहा है। इधर रसूल खुदा तो पहले यहाँ पहुँच चुके थे, अगले दिन ही आ चुके थे, इनकी मीटिंग 2 दिन बाद जो है वो शुरू हुई क्योंकि रसूल खुदा ने वहाँ पे कई दिन इंतज़ार किया। अब रसूल खुदा के पास एक सहाबी आया, खुजा कबीले का उससे ताल्लुक़ था, माबद बिन अबी माबद उसका नाम था। इसका जिक्र एक और मुकाम पे भी मैं आपको सीरतुल नबी में सुना चुका हूँ। माबद बिन अबी माबद आया और रसूल खुदा पे ईमान ले आया।
इसके बारे में बड़ा मशहूर था कि रसूल खुदा का सख्त मुखालिफ है, लेकिन जंग ओहद से जब पलटे और उसने देखा कि मुसलमान इस तरह बच बचा के आ गए इतनी बड़ी फौज से, तो ये रसूल खुदा पे ईमान ले आए। कहते हैं आप मुझे बताएं कोई मेरे लायक खिदमत हो तो बताएं। तो कहा कि तुम एक काम करो, तुम जा रहे हो मक्का की तरफ, तो तुम जाके उसके लश्कर में ये खबर पहुँचा दो कि मोहम्मद जो हैं बड़े जोश व खरोश के साथ निकले हैं और वो चाह रहे हैं कि तुम आरे पहुँचने से पहले जो है वो तुम पे हमला करके तुम्हें ख़त्म कर दें, क्योंकि तुम लोग जो है वो भागे हो पलट के, तुमने पलट के हमला नहीं किया, तो वो लोग और नए जवानों को जो मदीना में रह गए थे, जो पलट के चले गए थे, उन सबको लेके आ रहे हैं वो हमला करने के लिए। ये माबद बिन माबद जाके खबर सुनाता है वहाँ पर, उनका वो कारवान आके यहाँ पर खबर लेके आ रहा होता है, इनका बंदा वहाँ पहुँच जाता है। तो अब दोनों आपस में यानी देख लें दोनों तरफ से जैसे कहते हैं प्रोपेगेंडा वॉर चल रही है। इनका बंदा जब पहुँचता है तो वो जाके अबू सुफियान को यह खबर पहुँचाता है, तो अबू सुफियान कहता है चलो पढ़ाओ जल्दी से, ख़त्म करो, निकलो इससे पहले कि मुसलमान हम तक पहुँचे, हम यहाँ से मक्का पहुँच जाएँ ताकि हम हिफाजत में आ जाएँ, क्योंकि मक्का के अंदर कोई हमला नहीं कर सकता। इधर वो लश्कर जिसको जो काफिला वहाँ से गुजरा था जिसको अबू सुफियान ने कहा था, ये जब यहाँ मुसलमानों के पास पहुँचा तो इन्होंने एक खबर मुसलमानों को दी कि अबू सुफियान हमला करने आ रहा है। तो उसके रिएक्शन में जो चीज़ें हुई वो अब अल्लाह ताला कुरान मजीद की आयात में बयान कर रहे हैं। आप सोचें कि जंग उहद को अल्लाह ताला इतनी तफसील से क्यों बयान कर रहे हैं। कभी आपको मौका लगे एक दफ़ा तो आप तीन चार दफ़ा जंग उहद का ये पूरा हाल तर्जुमे के साथ, एक दफ़ा अरबी के साथ और तर्जुमा दोनों पढ़ें, फिर उसके बाद दो चार दफ़ा तर्जुमा पढ़ें, फिर उसके बाद कोई एक छोटी सी तफसील इसकी देख लें, आपके जहन में मतालिब और एक पिक्चर वाजे हो जाएगी पूरी। जब आप एक पिक्चर देख के आते हैं या कोई फिल्म देखते हैं तो आपके जहन में कुल्ली खाका आ जाता है उसका। तो अभी क्योंकि हम बहुत लंबे गैप से इसको पढ़ रहे हैं तो सारे वाक़यात आपके जहनों में नहीं है, इसको जब एक दफ़ा देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि इस जंगे उहद के अंदर अल्लाह ताला कितनी ज़्यादा रहनुमाई हमारी आम जिंदगी के अंदर हमें फरमा रहा है कि तुम्हें अपनी ज़िंदगी में क्या क्या काम करना है, रसूल के हुक्म को कैसे मानना है, कहाँ पर इताअत में कोताही से क्या होता है, कहाँ पर तुम्हारी मुनाफ़क़त ज़ाहिर हो जाती है अगर तुम अल्लाह ताला और उसके रसूल के हुक्म की मुखालफत करते हो। बहुत सारे पैगाम इसके अंदर पोशीदा हैं, तफसील के अंदर तफसील से बयान किए गए, लेकिन अभी बहरहाल वक्त नहीं है। मैं सिर्फ अभी कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा तर्जुमा बयान करूँ, बाकी आप लोगों में छोड़ रहा हूँ कि अभी रमज़ान आ रहा है तो आप लोग कम अज़ कम सूरह बकरा और अगर हो सके तो सूरह आले इमरान, इन दो सूरों का आप टारगेट बना लें कि इस रमज़ान के अंदर आपने इन दो सूरों पर बहुत अच्छी तरह काम करना है, क्योंकि सूरह बकरा खुलासा है एक तरह से कुरान मजीद का। इसमें तमाम वो हालात जो मुसलमानों के साथ आइंदा पेश आ सकते हैं, बनी इसराइल के वाक़ात की सूरत में, नसारा के वाक़ात की सूरत में, उन पे आज़ाब की सूरत में, उनकी नेमतों के बारे में बता के सारी बातों का खुलासा सूरह बकरा के अंदर एक तरह से बयान कर दिया है। और सूरह आले इमरान क्योंकि जोड़ा है आले इमरान और बकरा का, तो इन दो सूरों के अंदर अल्लाह ताला ने बड़ा कॉम्पैक्ट करके कुरान मजीद और मुसलमानों के ऊपर आने वाले हालात और इस्लाम की तालीमात का खुलासा बयान कर दिया गया। आपको मालूम है कि सूरह बकरा आखिरी अयाम में रसूल खुदा के नाजिल हुई है तकरीबन, ठीक है ना, आखिरी यानी सालों में कम्प्लीट हुई है जाके, शुरू तो बहुत अरसे से हो गई थी, कम्प्लीट ही आखिरी अयाम में हुई है। तो इसको आप रमज़ान के अंदर टारगेट बना लें, ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा कुरान ख़त्म करें, कुरान ख़त्म करें बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस दफ़ा अपना टारगेट बनाएं कि कुरान को बग़ैर माना के ना पढ़ें, जितना पढ़ सकें माना देख कर पढ़ें। आप बेशक रोज़ाना का जो है वो एक से बारह नहीं पढ़ सकते, तो रोज़ाना का एक रुकू, दो रुकू, चार रुकू, लेकिन तर्जुमे के साथ समझ के पढ़ें, उस पर गौर व फिक्र करें ताकि आपको पता चले कि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं। मैं अक्सर दफ़ा आप लोगों को ये बात कह चुका हूँ कि अल्लाह ताला कहते हैं ना ये आयात हैं, इसमें तुम्हारे लिए तफक्कुर और तदब्बुर की निशानियां हैं। आयत कहते हैं वो रहनुमा, वो गाइडेंस जिसकी वजह से आप कहीं तक पहुंचते हैं। ये जो आपके साइन बोर्ड लगे होते हैं ना, आप यहाँ से वुड ब्रिज जाएं, आप शाह नजफ़ की तरफ जब जाते हैं तो रास्ते में बोर्ड लगे होते हैं, ठीक है ना, किसी जगह पर लिखा होता है मिसाल के तौर पर यहाँ पर अर्लिंगटन आ गया, यहाँ पर वुड ब्रिज आ गया, यहाँ पर फला वाशिंगटन डीसी आ रहा है। अगर आपको वाशिंगटन डीसी जाना हो और आपको यहाँ पर टाइसन कॉर्नर के पास ही नज़र आ जाए वाशिंगटन डीसी, तो आप कहें जी वाशिंगटन डीसी के बोर्ड के नीचे खड़े हो कि आप वहाँ पे खड़े हो के वहाँ मनकबतें पढ़नी शुरू कर दें, वाह क्या हरा रंग है वाशिंगटन डीसी, और वाशिंगटन डीसी को मुख्तलिफ तरीक़ों से शेरों में ढाल के पढ़ना शुरू कर दें। क्यों? ये आयत है, अल्लाह ताला ने कहा इस पर गौर करो, वह खड़े होकर गौर करते रहे। आयत निशानी हमेशा किसी जगह पहुँचने के लिए हमें ताकीद कर रही होती है। हम कुरान मजीद की आयत को पढ़ के इन्हीं के धुन गाते रहें और इनको धुनों में पढ़ते रहें और समझे ना कि यहाँ पे क्या लिखा गया है, तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे हम साइन बोर्ड के नीचे खड़े होकर साइन बोर्ड की तारीफ कर रहे हैं और साइन बोर्ड को पढ़े जा रहे हैं बार बार, उसके मुख्तलिफ रंगों को उस पर चस्बा करके उसके जो है शक्लें बदलते जा रहे हैं। ये आयत होती इसलिए कि इसके जरिए किसी जगह पहुँचा जाता है। आप तसव्वुर करें कितनी बेवकूफ़ी वाली बात है कि हम आयत पढ़ें हम समझे ना, बिल्कुल बिल्कुल वही मिसाल हमारे उस्ताद ने दी थी, बड़ी अच्छी मुझे मिसाल लगी, बिल्कुल फिट आती है यहाँ पर। तो इसलिए कोशिश करें कि इस रमज़ान के अंदर कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ें। बहरहाल एक सलावात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पे।
इसके बाद फरमाता है अल्लाह ताला, अल्लज़ीना क़ाला लहुमुन नासु इन्नन नासा क़द जमाउ लकुम फख़शाउहुम फ़ज़ादाहुम ईमानन वक़ालू हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील। और वो जिनसे लोगों ने कहा कि तुम्हारे खिलाफ बड़ी फ़ौज जमा हुई है, इनसे डरो, तो ये सुनकर इनका ईमान और बढ़ गया और इन्होंने जवाब दिया कि हमारे लिए अल्लाह काफ़ी और वही बेहतरीन कारसाज़ है। ये वही कारवान जब आके मिला इनको तो उन्होंने कहा कि तुम्हारे लिए बड़ी फ़ौज आ रही है, तो बजाय इसके कि वो डरते कि अबू सुफियान फ़ौज लेके आ रहा है, इनके ईमान और बढ़ गए। कहते हम नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला की नज़रों में, रसूल की नज़रों में ज़्यादा पस्त हो चुके हैं, लिहाजा अब हम अपनी जानें दे देंगे। इनके हौसले और बुलंद हो गए, अब इन्होंने कहा कि फ़ौज आ रही है कोई बात नहीं, हम लड़के मर जाएंगे। तो अल्लाह ताला उन्हीं के जज्बात को बयान करें। अब आप सोचें कि ये वही लोग हैं सारे के सारे जो जंगी उहद में गए थे, भागे भी थे, पलट के आए, दोबारा रसूल खुदा उनको लेके जा रहे हैं। ये अल्लाह ताला उनके बारे में कह रहा है, क्या फरमा रहे हैं, और वो जिनसे लोगों ने कहा तुम्हारे खिलाफ बड़ी फौज जमा हुई है, इनसे डरो, तो ये सुनकर इनका ईमान और बढ़ गया। हम कहें कि इनका कुफर बढ़ गया, इनका निफाक बढ़ गया, नहीं, अल्लाह ताला उनकी बात कर रहा है कि इनका ईमान बढ़ गया जो अल्लाह ताला के रसूल के साथ दोबारा निकले हमारे असद पर। और इन्होंने जवाब दिया कि हमारे लिए अल्लाह काफ़ी और वही बेहतरीन कारसाज है। मुझे पता है दिलों में बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे और मेरे खिलाफ पता नहीं क्या क्या सोच रहे होंगे आप लोग, लेकिन बहरहाल ये अल्लाह ताला की बात सुना रहा हूँ, इसलिए तर्जुमे अपने पास खोल के खुद से भी पढ़ लें। एक सलावत भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ لَّمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ। आखिरकार वो अल्लाह ताला की नेमत और फजल के साथ पलट आए, इनको किसी किस्म का ज़र्र भी नहीं पहुंचा और अल्लाह की रजा पर चलने का शर्फ भी इन्हें हासिल हो गया। अल्लाह बड़ा फजल फरमाने वाला है। कौन लोग हैं, दोबारा बार बार रिपीट करो, कौन लोग हैं? ये वही लोग हैं जो जंगे उहद में ज़ख्मों से चूर होकर या तो बच गए थे या जो भाग गए थे और वापस आ गए, और अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल कर ली, और अल्लाह ताला उनको दोबारा बोल रहा है कि तुमने अल्लाह की राह में दोबारा जो कदम निकाले उसकी वजह से अल्लाह ताला ने क्या कहा कि वो अल्लाह के फजल और नेमतों के साथ पलट आए। क्यों? इसलिए कि जो कारवान रास्ते में आ रहा था इन्होंने इसके साथ तजारत की, बड़ा अच्छा माल भी इनसे इनको मिला, तजारत भी इनकी वहाँ से अच्छी हो गई और नेमतों के साथ अल्लाह ताला इन पे फजल फरमाया, वापस पलट के अपने शहर में वापस आ गए। इन नमा ज़ालिकुम शैतानु युखव्विफु औलियाअहु फला यखाफूहुम वखाफूनी इन कुंतुम मोमिनीन। और तुम्हें मालूम हो गया कि वो दरअसल शैतान था, असल में वो शैतान था जिन्होंने आगे इन अबू सुफियान के दिल में डाला और उसने सारे प्रोपेगेंडे फैलाए। कहते हैं कि तुम्हें मालूम हो गया कि वो दरअसल शैतान था जो अपने दोस्तों से ख्वामखा डरा रहा था। ठीक है, यानी अपने दोस्तों से मुराद अबू सुफियान और उसकी फौज को कहा है कि अपने दोस्तों से डरा रहा था तुम्हें कि वो आएंगे और तुम्हें हमला कर देंगे। कहा कि वो दोस्तों से तुम्हें ख्वामखा डरा रहा था, लिहाजा आइंदा तुम इंसानों से ना डरना। अब ये सिर्फ जंगे उहद वालों के लिए नहीं है बल्कि तमाम इस्लामी हुकूमतों के सरबराहान के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए जो डरते हैं दूसरों से कि अगर हमने ये कर दिया तो हमारी एड बन हो जाएगी, हमारे ऊपर हमला हो जाएगा, हमारे ऊपर पाबंदियां लग जाएंगी, उन सब के लिए अल्लाह ताला यहाँ पे पैगाम दे रहे हैं। क्या फरमा रहे हैं? लिहाजा आइंदा तुम इंसानों से ना डरना, ये शैतान के कारिंदे होते हैं, तुम मुझसे डरना अगर तुम हकीकत में साहिब ईमान हो। अच्छा, अब जब अबू सुफियान यहाँ से जा रहा था तो उसने एक चैलेंज दिया था और वो चैलेंज क्या दिया था कि हम दोबारा तुमसे लड़ने के लिए आएंगे। जैसे बदर में उसने चैलेंज दिया था ना कि हम दोबारा तुमसे लड़ने के लिए आएंगे, उहद में वो आया था, तो अभी भी उसने चैलेंज देके गया था अगली दफ़ा आएंगे और तुम्हें पूरा खात्मा करके चले जाएंगे। तो वो चैलेंज एक साल बाद तकरीबन उसने दोबारा आना था। ये आयत के बारे में उलमा में इख्तलाफ है, बाज़ लोग कहते हैं ये वही हमलाउल असद के बारे में जो अगले दिन निकले हैं उसके बारे में है, बाज़ लोग कहते हैं ये आयत एक साल बाद नाजिल हुई है और बाद में इसको, क्योंकि जंगे उहद से मुतालिक थी तो बाद में इसको यहाँ पे रखवा दिया गया। खैर, जो भी वजह रही हो, हम आयत को देखते हुए उसको पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहा है। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ पैगंबर, जो लोग आज कुफर की राह में बड़ी दौड़ धूप कर रहे हैं इनकी सरगर्मियाँ तुम्हें आज़ुर्दा ना करें। क्योंकि अबू सुफियान ने जाके बड़ी तैयारियाँ शुरू कर दी थी और उसने फौजें जमा करनी शुरू कर दी थी, जंग खंदक हुई है, इसके बाद उसने फौजें जमा करनी शुरू कर दी थी। उधर यहूदियों ने जो है वो अपने हलीफ बनाना शुरू कर दिए थे, उन्होंने भी लोगों को जमा करना शुरू कर दिया था। उधर बनू नज़ीर वाले जिनको रसूल खुदा ने जो है वो कोई एक और कबीला था जिन जो रसूल खुदा से ज़रा आज़ुर्दा था, उन्होंने आपस में मिलकर, यहूदियों ने कुफ्फार ने मिलकर आपस में इत्तेहाद बनाने शुरू कर दिए थे। आपको मालूम है कि जंगे खंदक में क्या हुआ था, जंगे खंदक में बहुत बड़ा 10,000 का गिरोह जो है वो अबू सुफियान लेके आया था। तो ये उसी के बारे में बता रहे हैं कि उनकी जो चहल पहल है, उनकी जो सरगर्मियाँ, तुम्हारे जासूस जो तुम्हें आगे इतला देते हैं कि वो इतनी ज़्यादा तैयारियां कर रहे हैं, तो उनकी तैयारियों से डरने की ज़रूरत नहीं है। कहते हैं जो लोग कुफर की राह में बड़ी दौड़ धूप कर रहे हैं उनकी सरगर्मियाँ तुम्हें आज़ुर्दा ना करें, ये अल्लाह का कुछ भी ना बिगाड़ सकेंगे। अल्लाह का इरादा यह है कि इनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा ना रखें और बिल आखिर इनको सख्त सज़ा मिलने वाली है। इन लजीन अश्तरा बिल ईमान
لَنْ يَزُرُّ اللَّهَ شَيْئًا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ. جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر کفر کے خریدار بنے ہیں وہ یقیناً اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر رہے، ان کے لیے دردناک عذاب اللہ نے تیار کر رکھا ہے. اچھا آپ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ اتنی زیادہ سختیاں کیوں دے رہے ہیں مسلمانوں کو؟ کبھی ذہنوں میں خیال آتا ہے نا کہ اتنی زیادہ سختیاں کیوں دے رہے ہیں، جب وہ رسول خدا کو اتنی اذیت پہنچا چکے ہیں کہ رسول خدا زخمی ہو گئے، رسول خدا کے دندان مبارک شہید ہو گئے جنگ احد کے اندر، رسول خدا کے چہرے پر ان کے جو سر پہ جو خود کہلاتا ہے یا وہ جو کلہ ہوتا ہے جو لوہے کا ہوتا ہے اس میں زنجیریں آپ نے دیکھا ہوگا لٹکی ہوتی ہیں، اس زنجیروں کی دو کڑیاں رسول خدا کی ہڈیوں میں اتنی دھس گئی تھیں کہ ان کو کھینچ کے نکالنا پڑا. جس صحابی نے اپنے دانت سے کھینچ کے نکالا تھا اس کے دانت جو ہے وہ ٹوٹ گئے تھے، اتنی اندر تک وہ لڑیاں جو تھیں زنجیر کی وہ رسول خدا کے چہرے میں گھس گئی تھی. اتنا رسول خدا پہ ظلم ہوتا تھا، کیوں اللہ نے رسول کی مدد نہیں کی جبکہ اللہ نے کہا تھا 5000 فرشتے ہم آپ کی مدد کے لیے بھیج رہے ہیں، تو پھر اللہ نے مدد کیوں نہیں کی؟ تو آپ کو ان کا چلنا پھرنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اب تک آزاد چھوڑا ہوا اتنی اذیت دینے کے باوجود کہ رسول خدا اس میں زخمی ہو گئے، رسول خدا کے اصحاب نے ان کو چھوڑ دیا، کیا اللہ نے اپنے رسول کو اکیلا چھوڑ دیا؟ تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ ان کے لیے جو ہے پریشان نہ ہوں، اللہ نے انہیں ڈھیل دے رکھی ہے، یہ خوب بارے گناہ سمیٹ لیں، پھر ان کے لیے سخت ذلیل کرنے والی سزا ہے. آپ نے نام سنا ہوگا مولانا ظفر علی خان کا، ایک بہت بڑے پاکستان کے شاعر بھی گزرے ہیں، مولانا تھے. انہوں نے اس سچویشن کے بارے میں بڑا اچھا جملہ کہا تھا، یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ یہ کفار اتنے گناہ کرنے کے بعد آزاد تحمل سے گھوم رہے ہیں، ہم مسلمان اذیتوں کا شکار ہیں، ہمارے اوپر جو ہے وہ اللہ کی طرف سے آزمائشیں آتی رہتی ہیں، وہ سارے گناہ کرتے ہیں، ان کو دولت بھی مل رہی ہے، ان کو اچھی فضا بھی ملی ہوئی ہے، ان کے پاس ساری آرائشیں بھی ہیں، ان کے پاس ساری جسے کہتے ہیں کہ آسانیاں بھی ہیں. تو انہوں نے بڑا اچھا شعر کہا تھا، مجھے بڑا پسند آیا، میں نے کہا کہ آپ لوگوں کو بھی اس میں شریک کروں سننے میں. کہتے ہیں کہ نہ جا اس کے تحمل پہ کہ بے ڈھب ہے گرفت اس کی، نہ جا اس کے تحمل پہ کہ بے ڈھب ہے گرفت اس کی، ڈر اس کی دیر گیری سے کہ ہے سخت انتقام اس کا، انتقام اس کا. کہتے ہیں کہ جو دیر میں وہ اس کے تحمل کی طرف سے تم وہ نہ ہو کہ وہ تحمل سے کام لے رہا ہے اور جو ہے وہ کسی کو سزا نہیں دے رہا، بڑی بے ڈھب گرفت ہے اس کی. بے ڈھب کہتے ہیں اچانک، سخت بے جسے کہتے ہیں بغیر رحم کے، کہتے ہیں بڑی بے رحم اس کی پکڑ ہے. ڈر اس کی دیر گیری سے، وہ دیر سے پکڑ رہا ہے اس چیز سے ڈرو کہ ہے سخت انتقام اس کا، کہ اس کا انتقام بہت ہی سخت ہے. قیامت کے دن اس نے کہا ہے عذاب علیم کہ میں ان کے لیے ولا ہوں عذاب مہین کہ ان کے لیے بہت دردناک عذاب میں نے رکھا ہوا ہے. ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم انما نملی لہم لیزدادوا اثما ولہم عذاب مہین. یہ ڈھیل جو ہم انہیں دیے جاتے ہیں اس کو یہ کافر اپنے حق میں بہترین نہ سمجھیں، یہ ہم تو انہیں اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں کہ یہ خوب بارے گناہ سمیٹ لیں. ہم نے اس لیے ان کو ڈھیل دی ہوئی ہے کہ اپنے گناہوں میں اتنا اضافہ کر لیں کہ آخرت میں ان کے لیے کوئی نیکی بچے ہی نہ. اور یہ صرف کفار نہیں ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ کی معصیت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے اوپر کوئی پکڑ نہیں آتی، اس کو اللہ تعالیٰ سے یہ ڈرنا چاہیے کہ یہ معصیت جو وہ کر رہا ہے اللہ کی پکڑ کوئی نہیں آ رہی ہے، اس کو ترقی پہ ترقی ملتی جا رہی ہے، اس کو آسانیاں پہ آسانیاں ملتی جا رہی ہیں، تو اللہ کی جسے کہتے ہیں جو انتقام ہے وہ بڑا سخت ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ڈھیل دے رہا ہے تاکہ وہ اپنا بارے گناہ جتنا زیادہ وہ گناہ کما سکتا ہے کما لے. پھر ان کے لیے اللہ نے ذلیل رسوا کرنے والی سزا رکھی ہوئی ہے. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء فآمنوا باللہ ورسلہ فإن تؤمنوا وتتقوا فلکم اجر عظیم. اللہ مومنوں کو اس حالت میں ہرگز نہ رہنے دے گا جس میں تم اس وقت پائے جاتے ہو، یعنی اس وقت تم مشکلات کا شکار ہو، تمہارے پر چاروں طرف سے جنگ کا خطرہ ہے، تمہارے اتنے سارے لوگ شہید ہو گئے، ان کے وجہ سے تمہاری جو کاروبار تجارتیں تھیں ان کے بچے یتیم تمہارے سروں پہ ذمہ داری کی صورت میں آ گئے، ان کی بیوائیں تمہارے سروں پہ ذمہ داری کی صورت میں آ گئے، تو اس وجہ سے تم پریشان نہ ہو. ٹھیک ہے، جس حالت میں تم ہو وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر کے رہے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے کام اس لیے کیا ہے تاکہ سب لوگوں کو پہچان لے کون منافق ہے، کون کمزور ایمان کا حامل ہے، کس کے اندر ارادوں کی جو ہے وہ ارادوں میں جس کے عزم نہیں پایا جاتا. مگر اللہ یہ طریقہ وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر کے رہے گا، مگر اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ تم کو غیب پر مطلع کر دے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غیب پر جو ہے وہ اطلاع مطلع کر دے سے مراد یہاں پہ جو علماء فرماتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو بتا رہا ہے کہ یہ تم میں سے منافق ہے، یہ کمزور ایمان والا ہے، یہ جو ہے اللہ تعالیٰ غیب صرف رسول کو ہی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ صرف رسول کو بتاتا ہے کون منافق ہے کون منافق نہیں ہے. لیکن مومنین کو یقین ہو جائے کہ کون منافق ہے کون کمزور ایمان کا ہے، جنگ کے اندر اتنا سخت امتحان کیا سب پہچان گئے کون کمزور ایمان کا ہے تاکہ وہ اپنے ایمان کو پختہ کر لے، کون منافق ہے تاکہ وہ اپنے نفاق کو دور کر دے. تو اللہ تعالیٰ اس کے بعد فرماتا ہے ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد.
कि अल्लाह मोमिनों को इस हालत में हरगिज़ ना रहने देगा जिसमें तुम इस वक्त पाए जाते हो। वो पाक लोगों को नापाक लोगों से अलग करके रहेगा, मगर अल्लाह का ये तरीका नहीं है कि तुमको गैब पर मुतला कर दे। गैब की बातें बताने के लिए तो वो अपने रसूलों में से जिसको चाहता है मुंतखब कर लेता है। लिहाजा उमूर गैब के बारे में अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखो। अब यहाँ पर हमें हुक्म दिया जा रहा है कि अगर रसूल तुम्हें किसी बात का हुक्म दें तो उसमें कील वकाल ना करो, उसमें चूनो चरा ना करो। अल्लाह का रसूल, अल्लाह ने उसको गैब के इल्म से आगाह किया, इसलिए अगर वो तुम्हें कहता है कि इस काम को अंजाम ना दो तो अंजाम ना दो, उसका अजर या उसका सवाब या उसका आकबत उसकी जो है वो बुरी होती है, इस वजह से रसूल उस तुम्हें मना करता है। लिहाजा अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखो। अगर तुम ईमान और खुदा तरसी की रविश पर चलोगे तो तुमको बड़ा अजर मिलेगा। मेरे ख्याल 5 मिनट है, मैं इसको इस आयत के सिलसिले को ख़त्म कर दूँ जहाँ तक हो सकता है। एक बार सलावत भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं चाह रहा हूँ कि रमज़ान से पहले हमारी सूरह आले इमरान जो है वो कंप्लीट हो जाए, ताकि जब शुरू करें सूरह निसा तो हम ये कंप्लीट कर चुके हों, ये सिलसिला बीच में टूटे ना। वला यहसबन्नल लज़ीन यबखलूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिही हुवा खैरुल लहुम बल हुवा शर्रुल लहुम सयतवक़ूना मा बखलू बिही यौमल क़ियामति वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर। जिन लोगों को अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से नवाज़ा है और फिर वो बुखल से काम लेते हैं, वो इस ख्याल में ना रहें कि ये बखीली इनके लिए अच्छी है। यहाँ पे मुराद बुखल से मुराद क्या है कि जिनको अल्लाह ताला ने दौलत दी है, जिनको अल्लाह ताला ने माल दी है, जिनको अल्लाह ताला ने औलाद दी है, जिनको अल्लाह ताला ने किसी भी किस्म की ऐसी चीज़ दी है जो वो लोगों पर खर्च कर सकते हैं, इस तमाम चीज़ों के होने के बावजूद वो अल्लाह की राह में खर्च ना करें, अल्लाह के तरफ से वाजिब करदा हुकूक को अंजाम ना दे, अपनी ज़कात, अपने उश्र, अपनी खुम्स, अपने जो वाजिबात, अपने नफ़ा जो जिनका तुम्हारा उनकी गर्दनों पे वाजिब है, अगर वो ना दें उन गरीबों का हक जो अल्लाह ताला ने उसके माल में रखा है, अगर वो ना दें तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इनके हक़ में ये चीज़ नहायत बुरी है। जो कुछ वो अपनी कंजूसी से जमा कर रहे हैं वही क़्यामत के रोज़ उनके गले का तौक बन जाएगी। यानी जो माल वो अपने लिए जमा करते हैं कि हम ये भी अपने लिए कर लें, ये भी अपने लिए कर लें, जबकि अल्लाह ताला ने कहा है कि मैंने मुसलमान को या मोमिन को पैसा दिया ही इसलिए कि वो जिसको मैंने पैसा नहीं दिया उसको इस स्टैंडर्ड पे ले आए कि वो उसके बराबर हो जाए। अगर एक भाई के पास पैसा जो है वो अल्लाह ताला ने अपनी फ़ज़ल से ज़्यादा दिया है और उसके दूसरे भाई के पास या उसके भाई के बच्चों के पास चीज़ें नहीं हैं, तो उसके ऊपर अल्लाह ताला ने ज़िम्मेदारी रखी है कि बजाय इसके कि तुम अपनी जो है उस पर बढ़तरी जताओ, बल्कि उसको भी कोशिश करो ऊपर लाने की। इसलिए अल्लाह ताला कहता है कि एक ज़माना मुसलमानों पे ऐसा भी आएगा कि कोई ज़कात और खुम्स लेने वाला नहीं बचेगा, सब इतने बहाल हो जाएंगे। वो कैसे होंगे? अगर सब अपने पैसे अपने जेबों में बचा के रखेंगे और दूसरों पे खर्च नहीं करेंगे तो ये काम नहीं हो सकता। लिहाजा जब तक हम अपनी जिसे कहते हैं कि दौलत को पानी की तरह रवा नहीं करेंगे, देखिए पानी का काम क्या होता है, पानी कभी भी अपने दराजात नहीं बनाता, ऐसा नहीं होता कि एक जगह से पानी ऊपर हो एक जगह से नीचे हो, ठीक है। जब भी आप पानी को कहीं पर किसी मुख्तलिफ़ ढलानों की आप देखें, कई सांचे कहीं स्टेंसेस रख दें मुख्तलिफ उसमें गहराइयों के सुराख हों, तो पानी जब डालेंगे तो सब में पानी बराबर आएगा। आप भर दें पानी एक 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 सतह पे होने के बाद तमाम जगहों पे बराबर आ जाएगा, सारे गड्ढे छुपा देगा, एक सतह पे नजर आएगा। अल्लाह ने ये दौलत दी है वो बिल्कुल इसी तरह है कि उसको इस तरह से खर्च करें, इस तरह से उसको उसमें रवानी हो, उस तरह से उसके अंदर जो है वो उसकी ट्रांजेक्शन हो कि सब एक सतह पर आ जाए, मुसलमान मुआशरा एक सतह पर होना चाहिए। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये उनके हक़ में जो उन्होंने बखीली की वजह से जमा कर रखा है और वो कंजूसी से जमा कर रहे हैं वही क़यामत के रोज़ उनके गले का तौक बन जाएगा। ज़मीन और आसमानों की मीरास अल्लाह ही के लिए है। आज मौला अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम की एक बात आपको बयान करूं कि अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मद वाले मोहम्मद, और अपनी बात को ख़त्म करूं यहाँ पे कि मौला अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम एक जगह से सिफीन से वापसी पर पलट रहे थे, और जब पलटते हुए कब्रिस्तान के पास से गुजरे तो वहाँ पर मौला अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने सलाम किया कब्रिस्तान वालों को, और सलाम करने के बाद उनसे कहा कि ए अहले कबूर जो तुम कब्रों में सो रहे हो, उस राह पे जाने वालों की जिस राह पर चलते हुए हम तुम तक आने वाले हैं, हमारे पास जो है वो तुम्हारे पास हमारे लिए क्या ख़बर है, हमारे पास तुम्हारे लिए एक ख़बर है। तो मौला अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने वो ख़बर सुनाई कि हमारे पास उन मुर्दों के लिए क्या खबर है, उन मुर्दों को ख़बर सुना रहे हैं मौला अमीर मोमिनीन अपने असहाब को बता रहे हैं, कहते हैं हमारे पास तुम्हारे लिए ये ख़बर है कि तुम जिन मालों को छोड़ के मरे थे वो माल तुम्हारी मीरास में तकसीम हो चुके हैं, और तुम्हारी औलाद उसको अजीब तरीके से, ये मैं अपने अल्फाज में कह रहा हूँ, तुम्हारी औलाद उसको मसरफ़ कर रही है, वो लोग जिनके हाथों में माल गया वो तुम्हारे माल को तुम्हारी जमा की हुई मेहनत को अपने मज़े के मुताबिक खर्च कर रहे हैं। वो बीवियाँ जो तुमने अपने पीछे बेवा छोड़ी थी उन बीवियों ने कहीं और शादियाँ कर ली हैं, वो घर जो तुमने बड़े बड़े तामीर किए थे और जिनमें रहने की तुम्हें ख्वाहिश थी, उनकी तुमने आराइश की थी, उन घरों में दूसरे लोग आके ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
ये और बहुत सारी तफसील से वो रिवायत खुतबा है अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम का, तुम्हारे पास हमारे लिए क्या खबर है? तो वो पलट कर जवाब देंगे कि सबसे बेहतरीन चीज़ जो अल्लाह के पास आने के लिए तुम्हें ज़रूरी है या तुम्हें चाहिए, वो अल्लाह का तकवा और अल्लाह की नेकी है। और एक और मैं खाली पहले बयान कर चुका हूँ कि मौला इमाम हसन अलैहि सलाम को नसीहत करते हुए, ये वसीयत जब की है तो मौला हसन को इमाम अली अलैहि सलाम फरमाते हैं कि बेटा वो बारे गिना जो माल की सूरत में तुम्हारे पास है, वो बार वो बोझ किसी ऐसे मिस्कीन, किसी ऐसे फ़कीर, किसी ऐसे गरीब के कंधों पर लाद दो जो तुम्हारे इस बोझ को लेके तुम्हें उस जगह पे पहुंचाए जहाँ पे तुम्हें इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, यानी क़यामत के दिन तुम जब इसको इन्फाक कर दोगे, अल्लाह की राह में खर्च कर दोगे, तो ये तुम्हारे कंधों से उतर जाएगा, लेकिन ये तुम्हें ऐसी जगह मिलेगा कि जहाँ पे तुम्हें इसकी अशद ज़रूरत होगी, अल्लाह ताला अपने फजल से इसको ज़्यादा करके तुम्हें पलटाएगा। अल्लाह ताला कहता है कि तुम मेरे राह में इन्फाक करोगे तो उसकी मिसाल जो नेक नियती के साथ इन्फाक होता है उसको मैं 70 गुना से ज़्यादा बढ़ा के दूंगा। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि गले का तौक बन जाएगा, ज़मीन और आसमानों की मीरास अल्लाह ही के लिए है और तुम जो कुछ करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। बस मेरे ख्याल यहीं तक रखते हैं। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। हमने आयत नंबर 180 तक पढ़ लिया है, इंशाल्लाह 181 से हम स्टार्ट करेंगे, 165 से 180 तक हमने इंशाल्लाह पढ़ लिया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, रमज़ान का जो बाबर का महीना आने वाला है उसमें दाखिल होने के लिए जो पाकिजगी और जो प्योरीफिकेशन ज़रूरी है, ए अल्लाह हमें अपने आप को पाकिज़ और ताहिर करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, शाबान के महीने में जो बरकात तूने अपने मोमिनीन के लिए रखी हैं, ए अल्लाह रोज़ों और इन्फाक के ज़रिए उन रहमतों को हासिल करने की हम सबको तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, इस माह में रमज़ान में दाखिल होने की जो तैयारियाँ ज़रूरी हैं उन तैयारियों को अदा करने की हमें तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, तेरी मेहमानी का महीना आने वाला है, ए अल्लाह कुरान की नूरानियत के साथ इस महीने में दाखिल होने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, कुरान के मतालिब को हमारे लिए आसान फरमा, इनको समझ कर इन पर अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारे गुनाह कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, जो मरहूमीन इस दुनिया से जा चुके हैं उनकी कब्रों पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। ए अल्लाह जो गुनाह कबीरा हमने जानबूझ कर अदा किए हैं उनको भी माफ़ फरमा, और उन गुनाहों को भी जो हमसे गलती से सरजद हुए उनको भी माफ़ फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, जो गरीब मज़लूम अवाम मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ परेशानियों में पिस रहे हैं, ए अल्लाह उन जुल्मों उन परेशानियों से उनको निजात अता फरमा। ए अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारे बुजुर्गों का साया हमारे सरों पर कायम फरमा, हमारे उलमा की हिफाज़त फरमा, हमारे इमाम की हिफाज़त फरमा, हमें उनके आवान अंसार में शामिल फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।